नाज़रीन, तो आज हमारे पास एक गाड़ी आई है अल्ट्रस ग्रैंडी 1.8। इसका सर टैपट की आवाज़ है और एडजस्टर की आवाज़ है। जो केम होती है ना, जो टायर एडवांस करती है गाड़ी में टाइमिंग को, उसका इशू है, उसकी आवाज़ है। इसकी केम एडजस्ट वो आवाज़ कर रही है, तो उसको हम गवर्नल भी कहते हैं, केम शाफट। उसको हम अब तब्दील करेंगे। तो अभी हम इसका टैपट कवर खोल रहे हैं, तो फिर आपको चेक करवाते हैं। टैपट कवर उठा लिया है, तो हमने टाइमिंग इसका पहले ही सेट किया हुआ था। वो नीचे आपको नज़र आ रहा होगा 0 डॉट पे, वो आ रहा नज़र नीचे डॉट, और ऊपर से ये है, ये तकरीबन 3 जो कट्स हैं उनके बराबर आता है, 1 2 3, और ऊपर से ये सीधे। ये जो आगे वाली केम का ये निशान होता है ना, ये 3 कट्स के बराबर आता है। ये टैपट कवर आप देख रहे हैं, इसके सामने आएगा ये वाला कट, 1 2, और ये तीसरे कट पे ये सीधी होता है। और अंदर से ये हुड भी देखें। अब हमने इसकी केम चेंज करनी है, और अब हम ये चेक करने लगे हैं इसकी पहली वाली केम ख़राब है या दूसरे वाली केम। तो अभी हम इसको मूव करेंगे, फिर चेक करेंगे कौन सी इसकी में केम लूज़ है, तो फिर हम उसको चेंज करेंगे। ये पकड़ो यार, ये जी हम इसको फिट करने लगे हैं। सही गल मेरा बाद आ जानी। सही कितना रहेगा फिर लगा नहीं सारा दिन। हाँ कसम है, मत कसम